अखबार में नहीं चलेगा। अबे अखबार में आना पड़ेगा जल्दी से, नहीं तो लग जाएगा। अरे इसमें लगाओ डायरेक्ट यार। अरे सर कहाँ जा रहे हो? और हमारे गृह मंत्री अमित शाह जी ने वो काम कर दिया है जिसका इस देश को वर्षों से इंतजार था, 70 वर्षों से इंतजार था। और आज हमारे पास शब्द कम हैं, भाव ज़्यादा हैं। जिस प्रकार से देश में खुशियां मन रही हैं,